So once again, good evening everyone. Today we are going to start with this very important chapter in Maths 2, that is linear regression. In this chapter, we are basically focusing on these are the three main points, that what is the meaning and types of regressions, what exactly is the meaning of regression, linear regression, and what are the different types of regression. Second, we are going to learn how to fit a simple linear regression. Okay, how to find out the equation of a regression of a line. So we have a method called as a least square method. We are going to use this to find out the linear regression. Then, you know, these are the two different types of regressions. We have regression y on x, regression x on y. And also we are going to learn some of the properties of regression coefficients. Okay, so this is the syllabus which we are going to do it today. Now, you all have done it in class 11, concept of correlation, coefficient of correlation and interpretation of correlation. Do you remember that? I think the name of the chapter was bivariate frequency distribution. R karke kuch to humne find out kiya tha, correlation. Yaad aa raha hai? Covariance, correlation, ye sare use kiya tha humne formula. Yes. So, iska bhi kuch na kuch had tak is chapter mein use hone wala hai. So let's start with the introduction part first. Introduction. We have already learned that correlation is used to measure the strength and direction of association between two variables. Yes. See, in the last class, we found the correlation between the IQ of a student and the marks obtained by him or her. राइट तो हम लोग देखो एक स्कैटर डायग्राम था फिर हम स्कैटर डायग्राम के बाद हम लोग ने ये एक आर का फॉर्मूला देखा था डू यू रिमेंबर ऑल दीज ओके सो कोरिलेशन इज यूज टू फाइंड आउट द स्ट्रेंथ द मेजर ऑफ द स्ट्रेंथ और द एसोसिएशन वी कैन से बिटवीन टू वेरिएबल्स इन स्टैटिस्टिक्स कोरिलेशन डिनोट्स एसोसिएशन बिटवीन टू क्वांटिटेटिव वेरिएबल्स क्वांटिटेटिव वेरिएबल्स मतलब ऐसे वेरिएबल्स जो एक नंबर से डिनोट होते हैं इट इज अज्यूम दैट दिस एसोसिएशन इज लीनियर एंड वी ऑलवेज अज्यूम दैट द एसोसिएशन बिटवीन टू वेरिएबल इज ऑलवेज अ लीनियर लीनियर का मतलब वी कैन राइट द एसोसिएशन इन टर्म्स ऑफ अ इक्वेशन विथ द डिग्री ऑफ दैट इक्वेशन एज वन सो एक्स और वाई में इक्वेशन हम लिख सकते हैं दैट इज वन वेरिएबल इंक्रीज or decrease by a fixed amount of every unit of increase or decrease in the other variable matlab agar kisi ek variable mein kuch increase hota hai ya decrease hota hai to correspondingly second jo variable hoga uske andar bhi increase or decrease hoga consider the relationship between the two variables in each of the following first advertising and sales of a product what do you think advertising and sales of a product the more is the advertise the more is the sale of the product do you agree right so this is called as positive correlation when x increases y also increases positive correlation second height and a weight of a primary school student yes jaise jaise height increase hoga but obvious weight bhi increase hoga right so it's also a positive correlation the amount of fertilizer and the amount of crop yield आपने कितनी खाद डाली है और आपको कितना फसल आया है वो भी पॉजिटिव कोरिलेशन है अगर खाद हमने ज्यादा डाली तो हमारा क्रॉप भी अच्छा होगा खाद कम डाली तो क्रॉप भी उसके अकॉर्डिंगली कम हो जाएगा सो अगर एक क्वांटिटी इंक्रीज होती है तो दूसरा क्वांटिटी भी इंक्रीज हुआ एक क्वांटिटी डिक्रीज हुई तो दूसरा क्वांटिटी भी डिक्रीज हुई उसको बोलते हैं पॉजिटिव कोरिलेशन मूविंग अहेड ड्यूरेशन ऑफ एक्सरसाइज एंड वेट लॉस the more you exercise you know the more will be the loss you know weight loss right less is the exercise more is the weight then right demand and price this is the best example as you are from commerce stream as demand increases price also increases demand decreases price decreases yes have you all understood these five examples of positive correlation okay next income and consumption
जैसे इनकम होगी वैसे ही हमारा कंजप्शन भी बढ़ेगा, ठीक है। हमारी इनकम अगर अभी 10,000 है तो हमारे एक्सपेंसेस उसके अकॉर्डिंगली है, बट जैसी हमारी इनकम 50,000 हो जाएगी हमारे कंजप्शन, हमारे यू नो एक्सपेंसेस भी उस अकॉर्डिंगली बढ़ जाएगी। सप्लाई एंड प्राइस, द मोर इज द सप्लाई द मोर इज द प्राइस ऑफ द कमोडिटी, लेस इज द सॉरी द मोर इज द सप्लाई लेस इज द प्राइस कमोडिटी, राइट। सो दिस इज द नेगेटिव कोरिलेशन, सप्लाई बढ़ेगा तो प्राइस कम होगा और सप्लाई कम होगा तो प्राइस बढ़ जाएगा, राइट। सो इट्स अ नेगेटिव कोरिलेशन। नंबर ऑफ डेज ऑफ एब्सेंस एंड परफॉर्मेंस इन एग्जाम, जितना ज्यादा एब्सेंट उतना कम परफॉर्मेंस, यानी एब्सेंट बढ़ेगा तो परफॉर्मेंस कम होगा, एब्सेंटिज्म कम होगा तो परफॉर्मेंस बढ़ेगा, नेगेटिव कोरिलेशन। वन क्वांटिटी इंक्रीजेस अनदर क्वांटिटी डिक्रीजेस। नेक्स्ट, द मोर विटामिन वन कंज्यूम द लेस लाइकली वन इज टू हैव अ डेफिशिएंसी। अगर कोई विटामिन हम ज्यादा खाते हैं तो हमको उसकी कमी नहीं होगी, बट हमने कम खाया तो हमारे अंदर किसी भी पर्टिकुलर विटामिन की कमी ज्यादा होगी। सो दिस इज ऑल्सो अ नेगेटिव कोरिलेशन। कोरिलेशन कोएफिशिएंट मेजर्स एसोसिएशन बिटवीन टू वेरिएबल्स बट कैन नॉट डिटरमाइन द वैल्यू ऑफ वन वेरिएबल व्हेन द वैल्यू ऑफ अदर वेरिएबल इज नोन और गिवन। यस, हमको क्या मालूम था कोरिलेशन में 11th में कि भाई हमको डेटा देते थे एक्स और वाई, हम क्या फाइंड आउट करते थे कि हाउ मच एक्स इज रिलेटेड टू वाई, वेदर इट इज अ पॉजिटिव कोरिलेशन, वेदर इट इज अ नेगेटिव कोरिलेशन और वेदर दे आर इंडिपेंडेंट। बट ऐसा नहीं होता था कि हमको एक वैल्यू एक वेरिएबल का वैल्यू मालूम है तो दूसरा हम फाइंड कर सके। सो द टेक्निक यूज फॉर प्रिडिक्टिंग, वेरी इंपॉर्टेंट, फॉर प्रिडिक्टिंग द वैल्यू ऑफ वन वेरिएबल फॉर अ गिवन वैल्यू ऑफ द अदर वेरिएबल इज कॉल्ड एज रिग्रेशन। तो रिग्रेशन ने कोरिलेशन के इस ड्रॉबैक को ओवरकम किया। क्या था ड्रॉबैक कि अगर एक पर्टिकुलर वेरिएबल है उसका वैल्यू अगर मुझे मालूम है तो मैं दूसरा वेरिएबल का वैल्यू कैसे फाइंड आउट कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल बताता हूँ स्टूडेंट्स। सपोज मेरे पास कुछ स्टैटिस्टिक्स है, मैं एक बड़ी कंपनी का HR मैनेजर हूँ, मैं बंदों को रिक्रूट करता हूँ, जॉब पे रखता हूँ। अब मेरे पास एक टेबल है, उस टेबल में एक है, जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल है उसी से मैं एक्सप्लेन करता हूँ। आई थिंक एक प्रॉब्लम ही वैसा है, लेट मी टेक दैट। या ईयर्स ऑफ सर्विस एंड मंथली इनकम, मेरे पास ये टेबल है कि मेरे कंपनी में जिसको 11 साल का एक बंदा है, 11 साल से काम कर रहा है, 11 ईयर्स एक्सपीरियंस है, उसको मैं 10,000 सैलरी देता हूँ। 7 ईयर्स एक्सपीरियंस है 8,000 देता हूँ, 9 ईयर्स एक्सपीरियंस है 6,000 देता हूँ, ऐसे कुछ मेरे पास स्टैटिस्टिक्स है। अब किसी ने मुझे नया रिक्रूटमेंट करना है और मुझे क्या करना है कि भाई 15 साल जिसको एक्सपीरियंस है उसको कितना सैलरी दूं, समझ रहे हो क्या। तो अगर मुझे अभी दो वेरिएबल था एक्स और वाई, एक्स गिवन वाई को एस्टिमेट करना है या वाई दिया है, सपोज अगर मैं बोलूं कि 20,000 में किसी को सैलरी दे रहा हूं तो उसका क्या होगा ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, यू अंडरस्टैंडिंग। एक्स कैन बी गिवन तो फिर वाई फाइन करना है, वाई कैन बी गिवन तो एक्स फाइन करना है, इसको ही हम बोलते हैं रिग्रेशन। सो रिग्रेशन इज नथिंग बट टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ वन वेरिएबल इफ द वैल्यू ऑफ अनदर वेरिएबल इज गिवन टू अस। अंडरस्टूड एवरीवन? रिग्रेशन इज अ स्टैटिस्टिकल टूल फॉर इन्वेस्टिगेटिंग द रिलेशनशिप बिटवीन वेरिएबल्स। इट इज फ्रीक्वेंटली यूज टू प्रेडिक्ट द वैल्यू एंड टू आइडेंटिफाई फैक्टर्स दैट कॉज एन आउटकम। कार्ल पियर्सन वॉज अ स्टैटिस्टिशियन हु डिफाइंड कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन नोन एज, यस, पियर्सन्स प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन, जो हमने आर पढ़ा था, याद है, यही पढ़ा था ना, कोरिलेशन कोएफिशिएंट। कार्ल फ्रीडरिख गॉस डेवलप द मेथड नोन एज लीस्ट स्क्वायर मेथड फॉर फाइंडिंग द लीनियर इक्वेशन दैट बेस्ट डिस्क्राइब्स द रिलेशनशिप बिटवीन टू और मोर वेरिएबल्स। तो ये छोटा सा थोड़ा इंट्रोडक्शन था जो हम लोग ने देखा, ज़्यादा हमको इन डिटेल एग्जैक्टली क्या है उसमें नहीं जाना है, जैसे जैसे एग्जाम्पल्स आएंगे उसके अंदर हम लोग ये सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। नाउ
let me take you directly to the notepad now. See, I told you in इस पूरी chapter में हम दो चीजें करने वाले हैं. क्या करने वाले हैं? First, we are going to estimate the value of x yes for given value of y. ये एक है और दूसरा we will estimate the value of y for given value of just a minute students, the screen sharing is paused, let me just check it out. Okay, so the first thing is estimate the value of x for a given value of y, and second, estimate the value of y for given value of x. Given value of x. अभी जैसे ही स्टार्ट में हमने प्रॉब्लम डिस्कस कर लिया कि पूरे चैप्टर में यही होने वाला है. फर्स्ट क्वेश्चन इज ऑलवेज गोइंग टू एस्टिमेट x फॉर अ y एंड सेकेंड एस्टिमेट y फॉर अ गिवन x. तो ये दो क्वेश्चन के ऊपर ही पूरा चैप्टर बेस्ड है. इन एवरी क्वेश्चन ऑलमोस्ट वील बी डूइंग द सेम थिंग. बट टू स्टार्ट एग्जैक्टली ये दोनों को कैसे करना है, फिर इन दो के वजह से ही जो दो टाइप के रिग्रेशन आएंगे वो कैसे सॉल्व करना है, उन सबके पहले कुछ हमारे पास बेसिक फॉर्मूलेज हमको पता होना चाहिए. उसका हमको एक लिस्ट बनाना है जो हम लोग ने आई थिंक कोरिलेशन चैप्टर में भी किया था जब हमने 11th में किया था. तो उसी का ये कंटिन्यूएशन. तो वो सारे फॉर्मूले हम सबको मालूम होने चाहिए. सो ऑल ऑफ यू मेक अ हेडिंग, राइट डाउन इम्पॉर्टेंट फॉर्मूले. Important formula. And write down along with me. Number one, that is mean x bar. We know what is x bar? Summation of all x divided by number of observation. Also y bar, summation of all the y upon n. Keep writing along with me, students. Yes, any doubt in these two formulae? Any doubt in these two formulas, students? We have already done it, right? अगर x और y दिया हुआ है और हमको x bar और y bar अगर find करना है तो हम कैसे find करते हैं? Done everyone?
this is mean. Okay, first one. Second, write down variance. Variance. ये भी आप लोग ने किया हुआ है. फर्स्ट फॉर्मूला है वेरियंस का, वेरियंस ऑफ एक्स. या तो इसको ऐसा लिखो, या तो कभी कभी हम वी ऑफ एक्स भी लिखते हैं, या तो कभी कभी हम सिग्मा एक्स का स्क्वायर भी लिखते हैं. दीज आर ऑल थ्री नोटेशंस ऑफ वेरियंस ऑफ एक्स. एंड द फॉर्मूला ऑफ दिस गोज लाइक दिस. समेशन, फर्स्ट फॉर्मूला, एक्स आई माइनस एक्स बार द होल स्क्वायर अपॉन एन. ये फर्स्ट फॉर्मूला है. इसी फॉर्मूले को थोड़ा सॉल्व करने पर सेकेंड फॉर्मूला मिलता है, समेशन एक्स आई स्क्वायर अपॉन एन माइनस एक्स बार स्क्वायर. यस, एंड इफ वी क्रॉस मल्टीप्लाई, सो इन सम ऑफ द बुक्स इट इज रिटन लाइक दिस ऑल्सो, एक्स आई स्क्वायर माइनस एन इंटू x bar whole square upon n. So this is variance of x. Similarly, we will have variance of y. We will just replace x by y. So please write down along with me, variance of y, which is v of y, which can be also written as sigma y square. First formula, summation of yi minus y bar the whole square upon n. Second, summation yi square upon n minus y bar square. And next, summation yi square n into y bar square upon n. So this is variance of x and variance of y. Have you all understood, students? Come on, samajh mein aa raha hai aap logo ko? Ye just formula hai. Aaj ka lecture pura formula ke upar hi hone wala hai. Theek hai, next time se hum sum start karenge. बट फॉर्मूला आप सबको लर्न करके रखना है. ओके, थर्ड थर्ड फॉर्मूला विच इज कॉल्ड एज स्टैंडर्ड डेविएशन. स्टैंडर्ड डेविएशन ओके. द बेसिक फॉर्मूला फॉर स्टैंडर्ड डेविएशन इज, स्टैंडर्ड डेविएशन जो होता है वो रूट ऑफ वेरियंस होता है. रूट ऑफ वेरियंस होता है, ठीक है. सो यूजिंग दिस ओनली वी विल डिराइव टू फॉर्मूले, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स. अभी हमको मालूम है कि वेरियंस होता है सिग्मा स्क्वायर, तो सिग्मा स्क्वायर का रूट निकालेंगे तो ओनली सिग्मा आएगा ना, सिग्मा एक्स. और बाकी का फॉर्मूला सेम है, बस सब में रूट लग जाएगा. समेशन एक्स आई माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर अपॉन एन. तो दूसरा वाला फॉर्मूला भी सेम रहेगा, बस रूट लग जाएगा. समेशन एक्स आई स्क्वायर अपॉन एन माइनस एक्स बार का स्क्वायर. एंड देन समेशन एक्स आई स्क्वायर n into x bar square upon n. Yes, understood? Difference देख लो, variance of x, बस root लग गया और कुछ भी नहीं. Same way we will be writing it for variance, standard deviation of y. So standard deviation of y, it's sigma y, first formula, summation yi minus
y bar the whole square upon n. Second, summation yi square upon n minus y bar ka whole square. And third, summation yi square n y bar square upon n. Clear everyone? Okay. Now fourth one, after standardization, it is called as covariance. Yes, covariance. ठीक है, तो ये क्या होता है, let's see here. Covariance हम find करते हैं किसी भी दो variable में. Covariance का first formula है summation xi minus x bar into yi minus y bar whole upon n. This is the first formula. But if I solve this, then this another formula is summation xi yi upon n minus x bar into y bar. And if you cross multiply, you can get the third form xi yi minus n into x bar y bar upon n. This is covariance between x and y. Please write down. Is it done? So this is covariance. Fifth, जो 11th में हमने सीखा correlation coefficient, correlation coefficient. Okay, now the basic formula of correlation coefficient is, we write it by R. This is covariance between x and y upon standard deviation of x into standard deviation of y. First formula. Okay, after that, अगर मैंने ये दोनों तीनों के फॉर्मूले पुट कर दिए तो ये ऐसा भी हो सकता है, एक्स आई माइनस एक्स बार yi minus y bar, right? Upon n आएगा, ठीक है? And sigma x है तो ये root के अंदर आएगा. Summation xi minus x bar the whole square upon n into root of summation. ये समझ रहा है सबको? मैंने सबका first वाला formula put किया. अब इसमें होगा क्या बच्चों, देखो ये रूट रूट है तो रूट रूट अंदर में मल्टीप्लाई हो सकता है, तो ये n इंटू n क्या हो जाएगा, n स्क्वायर हो जाएगा, और n स्क्वायर का रूट क्या हो जाएगा, n हो जाएगा. तो ये जो n है नीचे का, n स्क्वायर जो रूट के अंदर है बाहर निकल के n हो गया, वो इस n से कैंसिल हो जाएगा. ठीक है, तो थोड़ा सा मेरा जो
फॉर्मूला है वो रिड्यूस्ड फॉर्म में लिख देता हूँ मैं, मतलब इट कैन बी जस्ट लाइक दिस. क्या बोलते सब लोग, समझ में आया आप लोग को? एवरीवन, यस. सो दिस इज द नेक्स्ट फॉर्मूला. इसके बाद जो थर्ड फॉर्मूला है वो लास्ट वाला, समेशन एक्स आई वाई आई अपॉन एन माइनस एक्स बार इंटू वाई बार. दिस वॉज कोवेरियंस. उसके बाद स्टैंडर्ड डिविजन ऑफ एक्स, उसमें होता है एक्स आई स्क्वायर अपॉन एन माइनस एक्स बार स्क्वायर एंड वाई आई स्क्वायर अपॉन एन माइनस वाई बार स्क्वायर. डोंट वरी, ये कोरिलेशन का ये वाला फॉर्मूला ये पूरे एक्सरसाइज में नहीं यूज होगा, ये 11th में हमने किया था कोरिलेशन कोएफिशिएंट, बट स्टिल यू राइट इट डाउन. लेट मी नो इफ इट इज डन. Okay, so after this, our main chapter will start. Okay, so the next formula which we are going to learn is about regression only. So, write down, sixth one, regression coefficient. Okay, so as we know that there can be two types of questions, estimate x, y given, estimate y, x given. So like that, we have two regression coefficients. So first write down heading, regression coefficient y on x, regression coefficient y on x. Okay, this is basically denoted by small b and then here suffix yx, pehle y fir x, y on x. Theek hai. इसका जो सबसे पहला स्टेप का फॉर्मूला है वो ये है, कोवेरियंस बिटवीन एक्स वाई अपॉन वेरियंस ऑफ वाई. ऐसा लिखो या आप कोवेरियंस बिटवीन एक्स वाई अपॉन सिग्मा वाई स्क्वायर लिखो. स्क्वायर लिखा तो वो भी वेरियंस ही होता है, ठीक है. ये फर्स्ट बेस फॉर्मूला है. अब इसको डिराइव करेंगे तो जैसा लास्ट क्वेश्चन में किया था वैसा ही कुछ होगा. तो ये हो जाएगा समेशन एक्स आई माइनस एक्स बार वाई आई माइनस वाई बार अपॉन वाई है नीचे तो समेशन वाई आई माइनस वाई बार होल स्क्वायर अपॉन एन दोनों का कैंसिल, ठीक है. अच्छा सॉरी स्टूडेंट्स, स्मॉल मिस्टेक. बी वाई एक्स है ना, तो नीचे जो होता है वो सेकेंड टर्म का होता है. डी वाई एक्स तो एक्स है तो यहां पर वेरियंस ऑफ एक्स होगा, ठीक है. तो ये मैं कर देता हूं इसको एक्स आई माइनस एक्स बार द होल स्क्वायर. ये फर्स्ट फॉर्मूला हो गया. फिर इसका हम जो सेकेंड वाला फॉर्मूला था अगर वो यूज करेंगे तो समेशन एक्स आई वाई आई अपॉन एन माइनस एक्स बार इंटू वाई बार. अब इतने सारे फॉर्मूले हैं, कौन सा यूज करना है वो जब सम स्टार्ट होगा तब मैं आपको बताऊंगा. ये और थर्ड जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो n इंटू एक्स बार वाई बार हो जाएगा, अपॉन n कैंसिल होगा क्योंकि नीचे भी जब मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो ये ऐसा आएगा. तो ये हो गया आपका कोएफिशिएंट ऑफ रिग्रेशन वाई ऑन एक्स. प्लीज राइट इट डाउन एंड लेट मी नो इफ इट इज डन.
लास्ट स्टेप में जस्ट क्रॉस मल्टीप्लाई, एन इधर जाके मल्टीप्लाई हुआ, एन उधर जाके मल्टीप्लाई हुआ, दो के दोनों के नीचे अपॉन एन आया ना, वो अपॉन एन कैंसिल हो गया. नेक्स्ट सेवेंथ रिग्रेशन कोएफिशिएंट. रिग्रेशन कोएफिशिएंट एक्स ऑन वाई, बस सिंबल चेंज होगा फॉर्मूलेज में, नीचे एक्स की जगह वाई आ जाएगा बिकॉज इसका जो सिंबल होगा वो होगा बी एक्स वाई. तो जो फर्स्ट फॉर्मूला होगा कोवेरियंस ऑफ एक्स वाई अपॉन वेरियंस ऑफ वाई और कोवेरियंस ऑफ एक्स वाई अपॉन सिग्मा वाई स्क्वायर लिख सकते हैं. अनदर सिंबल. अब इन सब के फॉर्मूले जैसे हमने उसमें सब्स्टिट्यूट किया तो फर्स्ट में एक्स आई माइनस एक्स बार या एज इट इज जो ऊपर का कोवेरियंस का फॉर्मूला है वही लिख रहा हूँ मैं. ये सब 11 स्टैंडर्ड से आया हुआ है. तो ये लास्ट वाला तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला है. ये हो गया रिग्रेशन कोएफिशिएंट एक्स एंड वाई. प्लीज कंप्लीट दिस. सो हमने दो टाइप के प्रॉब्लम्स देखे थे रिग्रेशन में. एक एक्स गिवन है वाई फाइंड करना है, दूसरा वाई गिवन है एक्स फाइंड करना है. इसके लिए यहाँ पर ये दो टाइप के कोएफिशिएंट्स है रिग्रेशन कोएफिशिएंट्स, वाई ऑन एक्स, एक्स ऑन वाई. याद करने के लिए इजी है. वाई ऑन एक्स मतलब बी वाई एक्स, एक्स ऑन वाई मतलब बी एक्स वाई. लाइक दिस. डन. Now, very important is the next two formulae, which are the last two formulas. Okay. 8th and 9th. Now, 8th formula will be used to estimate y for x. For x मतलब x is given, estimate y. y को find करना है, x दिया हुआ है. इसके लिए हम find करते हैं equation, जिस equation का नाम है equation of regression line, equation of regression line y on x, or simply we can also say this as regression equation y on x. मतलब y on x कब यूज करेंगे हम, जब y फाइंड करना है x गिवन. ठीक है, तो ये हमारा
इक्वेशन का नाम है. अब वो इक्वेशन क्या है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. y माइनस y बार इक्वल टू डी वाई एक्स एक्स माइनस एक्स बार. दिस इज कॉल्ड एज रिग्रेशन इक्वेशन y ऑन x, जिसमें x बार आपने फाइंड किया होगा, y बार आपने फाइंड किया होगा, डी वाई एक्स आपने फाइंड किया रहेगा. तो y बार पुट किया, डी वाई एक्स पुट किया, x बार पुट किया, तो आपको x और y में एक इक्वेशन आएगा. ठीक है, आप उसको सॉल्व करोगे. सॉल्व करोगे कब तक, y इधर ही रखेंगे, यहाँ कोई कांस्टेंट आएगा उसके साथ x होगा और प्लस b होगा, इस फॉर्मेट तक आपको सॉल्व करना है. तो ये जो फॉर्म दिख रहा है इसी को हम बोलेंगे रिग्रेशन इक्वेशन y ऑन x. और जब एस्टीमेट करने को बोलेगा तो x का वैल्यू दिया रहेगा, तो यहाँ पर हम x का वैल्यू पुट करेंगे और सॉल्व करेंगे तो y का वैल्यू आ जाएगा. ओके, सो सेम वे हम टू एस्टीमेट x फॉर y करेंगे. नाइन्थ वन, टू एस्टीमेट द वैल्यू ऑफ x फॉर द गिवन वैल्यू ऑफ y. इसको भी नाम वही है क्या, रिग्रेशन इक्वेशन x ऑन y नाउ. ओके, एंड द फॉर्मूला इज x माइनस x बार इक्वल टू बी एक्स वाई वाई माइनस वाई बार. प्लीज नोट डाउन बोथ. इसको भी हम जब सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा x इक्वल टू समथिंग इंटू y प्लस बी. एस्टिमेट x को करने के लिए y जो गिवन वैल्यू रहेगा वह यहाँ सब्स्टिट्यूट करेंगे और हम वैल्यू निकालेंगे. चलो ये दोनों को लिख लो. सो टू अंडरस्टैंड दिस चैप्टर और इसके जो सम्स है वो सब करने के लिए आप सबको PDF ये मैं भेज दूंगा. ये सारे के सारे फॉर्मूले आपको लर्न करने हैं. मिनिमम टू टाइम्स यू हैव टू राइट एट होम. ओके, स्टार्टिंग फ्रॉम मीन टिल हियर. फाइन, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. अगर आप रिवाइज करके नहीं आते हो, फॉर्मूला लर्न करके नहीं आते हो, ये चैप्टर आपको बाउंसर जाएगा. यू विल नॉट अंडरस्टैंड अ सिंगल वर्ड ऑफ दिस चैप्टर. सो दैट इज व्हाट इज इम्पॉर्टेंट टू बाय हर्ट ऑल दीज नाइन फॉर्मूलेज. अच्छे से लर्न करके आओ तो नेक्स्ट टाइम हम प्रॉब्लम स्टार्ट करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. थैंक यू वेरी मच.